Okay, let's start the session. So next thing we are going to learn is about what does it mean by variable and how to declare a variable and what is the significance of using a variable into the Apex program. See, whenever we wanted to store a certain different values, yesterday what we have seen is like what are the different types of data, right? Data types. So data type, mainly there are two different types of data type. Like one is the primitive and the second one is S object. So in the primitive, we have understood that all the fundamental data types that you are going to use in the program, that you know, generally they will be from primitive data types only, because S object, there will be only few cases where we are going to use the S object. One will be the batch programming and the second will be your integration. These are the two places, you know, batch programming is one of them. And the second is during integration. Yesterday also I have taken this example, you know, if you wanted to understand what exactly is the S object. So yesterday, the kind of example that yesterday I have taken. So that example mein, maine aapko yehi bataya ki when we are expecting a data and we don't know the what is the form of that data, or rather this was the first case. And second, if we know ki that data, whatever is receiving us to us, you know, whatever the Salesforce organization is receiving the data, that consists of multiple forms of data, multiple objects data. So in both of the cases, you need to define the data type as to be the S object. So S object is what? It's a common container for every Salesforce object data type. That is what the thing. But most of the time, you know, during our programming, we are going to use primitive data types because this is the fundamental data type that we are going to use in the Apex program. So these are, you know, the different types of data. It could be integer, it could be double long, whatever. So if I wanted to store any value of integer, if I wanted to store any value of double, I wanted to store any value of long, decimal, string, ID, binary, large, object, blob, or I wanted to store something like in Boolean value. So how programmatically we can store all these values. So there, you know, we actually require to define the variables. So what exactly is variable? Variable is just a temporary location into the memory. Variable is just a temporary location into the memory. What really happens is, like, you know, you will be understanding this. We are going to have a discussion on that also when we will be going for Apex runtime engine. And I mean, at that topic, we are going to discuss a memory called as heap memory. Okay, a memory called as heap memory. Heap memory. HM, heap memory. Now see, this is a kind of memory which we are going to use in the Apex program. But always remember, this is not from our system. This is something which is not from our system. This is a memory from the server space. It's a memory. It's a cloud-based memory. That is, there is nothing onto your system. Yesterday also, I told you one thing. Apex purely deals with cloud. Apex is a program, cloud-based object-oriented language. That means the entire features of the entire package of the Apex, you know, that is available onto the cloud only. So we are referring to one memory. The name of this memory is heap memory. This memory is actually used during the programs for storing the temporary values. Of course, for storing the temporary values. But you need to understand one fact, that this is the memory, the heap memory, that doesn't belong to our system. This memory is not from our laptop. This memory is not from our desktop. Rather, it's a memory from the space, whatever has been allotted to you, whatever the space has been allotted to you onto your org. 20 MB for file storage and 5 MB for data, you know. So that particular memory, we call this to be the heap memory. And every location certainly have an address. Every location certainly have an address. Now, for example, this location, I consider this location has address, for example, 20. This location has address 21. The next location has address 22 and then 23, something like that. And this goes on, you know. This goes on. It could be in symmetric, you know, it could be in symmetric in continuous, or it could be asymmetric also. I mean, ye to main aapko simplify karke bata raha hu ki 20, the followed by the next number is 21. Ho sakta hai aisa continuous memory location ho. Aur agar aap mein se kisi ne linked list wala ek topic hota hai, wo pad rakha ho. To linked list mein kya hota hai ki alag alag locations ka ek collection hota hai. Wo bhi ek memory. The linked list is also a form of memory. Stack is also a form of memory. To jin logon ne thoda bahut data structure pad rakha hai, wo probably ye concept ko samajhte hain. तो ठीक है, हमको उतना डीप में जाने की आवश्यकता नहीं है.
बार बार मैं ये चीज कहता हूँ कि आपको प्रोग्रामिंग को लेके ज्यादा डीप में मत घुसो, आप जितना जरूरी उतना ही पढ़ो, बाकी चीजें को आप इग्नोर कर सकते हो. तो लेट्स कंसीडर यू नो दीज आर कंटिन्यूस मेमोरी लोकेशंस हैविंग सम एड्रेसेस लाइक नो फॉर दिस मेमोरी लोकेशन द एड्रेस इज 20 फॉलोड बाय द नेक्स्ट कंटिन्यूस मेमोरी लोकेशन है तो नेक्स्ट एड्रेस विल बी 21 22 23 एंड दिस गोज ऑन. Okay, and this goes on. And we, you know, we wanted to store certain values over here. For example, I wanted to store, you know, 5,000 over here. I'm storing few of the values, and I'm storing, you know, 7,000, any random value I'm storing over here. I'm storing a name called as RAM, you know. I'm storing a name over here. Okay. I'm storing a Boolean value like true or false, something like that. So for every different memory location, I'm certainly storing different values. Now to refer this into the program, you know, to refer this into the program, we require variables. We require variables. So variable, can I see that? If you go with the definition, what we have written, variables are the name. Name for what? To allotted memory location. A memory has been allotted. Which memory? Heap memory. And every memory location, वैसे तो memory का address होता है. बट देन इट्स रियली डिफिकल्ट. देखो ये बिल्कुल ऐसा है कि जैसे आप 10 लोगों के मोबाइल नंबर याद रखो और 10 लोगों के नाम याद रखो. अगर हम कंपैरेटिवली अगर बात करें तो मेरे ख्याल 10 लोगों के नाम याद करना ज्यादा आसान होता है, लेकिन 10 लोगों के मोबाइल नंबर शायद मुश्किल हो सकता है थोड़ा सा. बिकॉज अगर मैं ये मान के चलूँ कि ये तो सिंपल है, इफ इट्स एन अल्फा न्यूमेरिक मेमोरी 2 2 0 XAB, उसके बाद में कुछ एन, इफ उसका बहुत बड़ा नंबर है, इफ इट्स यू नो 32-bit एड्रेस, आप कैसे याद रखोगे. लेकिन हाँ, इसको हम बोल सकते हैं कि दिस इज नंबर 1, नंबर 2, रिजल्ट 1, रिजल्ट 2, समथिंग लाइक दैट. सो हर मेमोरी लोकेशन को एक एड्रेस होता है और दैट यू नो दैट इज फॉर द रेफरेंस पर्पस, वो मेमोरी का इंटरनल हिस्सा हुआ. लेकिन हमारे लिए हर मेमोरी लोकेशन का ना एक नेम देते हैं. We call every memory location with one name, and that name to every memory location, is called as variable. ठीक है, that name to every memory location is called as variable. इसको और सिंप्लीफाई करता हूँ. पहले थोड़ा सा ना आप इसका सिंटैक्स वगैरह देख लो. हो सकता है आप में से काफी सारे लोग पहले प्रोग्राम कर चुके हैं तो उनके लिए रिविजन है. हो सकता है आप में से काफी सारे लोग पहली बार ये सब देख रहे हैं, इसीलिए मुझे तो कंसिडर करके ये चलना पड़ेगा कि आप लोग शायद ये चीजें पहली बार देख रहे हो. बिकॉज मुझे उस बंदे के हिसाब से सोचना है जिस बंदे ने फर्स्ट टाइम आज प्रोग्रामिंग को टच किया है. सो ऑब्वियसली मेरे को उस उतना डीप में जाके आपको बेसिक समझाना पड़ेगा, तभी जाके हम आगे चल के ना कोडिंग कर पाएंगे. तो मैं इसी फैक्ट को ध्यान में रख के ये चीजें मैं आपको बताऊंगा कि हम बात करेंगे यहाँ पे उस बंदे के हिसाब से क्लास के जिसने पहली बार ये सब चीजें सीख रहा है, जो फर्स्ट टाइम सीख रहा है कि वेरिएबल क्या होता है, जो फर्स्ट टाइम सीख रहा है कि डेटा टाइप्स क्या होते हैं. ठीक है, तो हम उस लेवल पे चलेंगे. तो अगर आप में से कोई प्रोग्रामिंग कर चुका है तो ठीक है, मैं मान के चलता हूँ कि आप रिवाइज कर लो कंसेप्ट. ओके, आइए. सो देखिए, वैसे तो सिंटैक्स है कि आपको सबसे पहले एक्सेस स्पेसिफायर देना पड़ता है, बट दैट इज समथिंग विच इज ऑप्शनल. और ये क्या होता है इसके बारे में हम बात करेंगे जब हम क्लासेस पे जाएंगे. आगे चल के हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड पे जाने वाले हैं. ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड जैसे ही मैं स्टार्ट करूंगा तब आपको क्लासेस वगैरह बताऊंगा, ऑब्जेक्ट्स बताऊंगा, उस वक्त मैं आपको समझाऊंगी व्हाट डज इट मींस बाय द एक्सेस स्पेसिफायर्स. अभी आप इसको सिंपली इग्नोर कर सकते हैं. ठीक है, आप इसको सिंपली इग्नोर कर सकते हो. तो फिर हमारे लिए सिंटैक्स की शुरुआत कहां से होती है? फर्स्ट ऑफ ऑल वी रिक्वायर टू डिफाइन द डेटा टाइप. डेटा टाइप, उसके बाद वेरिएबल नेम और वैल्यू. अगेन द वैल्यू इज इन ऑप्शनल, जो स्क्वायर ब्रैकेट में है ना वो ऑप्शनल है, ऐसा आप मान के चलिए. और सेमी कोलन, बिकॉज यस्टरडे वी केम टू नो अबाउट वन थिंग दैट यू नो एवरी अपेक्स स्टेटमेंट मस्ट बी एंडेड विद व्हाट? सेमी कोलन. इफ यू डोंट गिव दिस यू नो यू आर गोइंग टू गेट द एरर्स. ओके, तो ये एक चीज है. तो हमारे लिए सिंटैक्स की स्टार्ट होती है, फर्स्ट ऑफ ऑल वी रिक्वायर टू डिफाइन द डेटा टाइप. डेटा टाइप कुड बी व्हाट? डेटा टाइप कुड बी फर्स्ट ऑफ ऑल प्रिमिटिव या फिर एस ऑब्जेक्ट. पहली चीज, अगर एस ऑब्जेक्ट है तो एस ऑब्जेक्ट वेरिएबल जैसे यहाँ दिख रहा है. बट इफ इट इज अ प्रिमिटिव डेटा टाइप, इफ इट इज अ प्रिमिटिव डेटा टाइप, तो प्रिमिटिव डेटा टाइप कैसे हो सकते हैं, कौन कौन से हो सकते हैं? देयर आर सो मेनी प्रिमिटिव डेटा टाइप लाइक इंटीजर, लाइक डबल, लाइक लॉन्ग, है ना, डेसिमल, बूलियंस, एंड दीज आर व्हाट? दीज आर द समथिंग कॉल्ड एज कीवर्ड्स. ये रिजर्व वर्ड्स होते हैं, मतलब आप ये वर्ड यूज नहीं कर सकते प्रोग्रामिंग में, बिकॉज इसकी डेफिनेशन जो है ना वो रिजर्व्ड है. इंटीजर्स मीन समथिंग टू द कंपाइलर. तो मैं ऐसा कोई वेरिएबल अपने मन का डिफाइन नहीं कर सकता जिसका नाम मैं इंटीजर रखूं. इंटीजर रिप्रेजेंट समथिंग. क्या रिप्रेजेंट करता है? इंटीजर एक कीवर्ड है, ये रिप्रेजेंट करता है डेटा टाइप को. कौन से डेटा टाइप को? ये वाला डेटा टाइप को. डबल रिप्रेजेंट समथिंग. तो दीज आर एक्चुअली एवरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैव दिस. यू नो सी प्रोग्रामिंग में 32 कीवर्ड्स होते थे, तो हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिसको कीवर्ड बोला जाता है. और कीवर्ड से मतलब होता है कि ये रिजर्व है,
आप इसको यूज नहीं कर सकते, प्रोग्राम जो कंपाइलर होता है उसके लिए इसका मीनिंग है और वो मीनिंग को वो चेंज नहीं करने वाला, तो इसको हम ओवरराइट नहीं कर सकते। तो ये कुछ कीवर्ड्स हैं, ये कुछ आपके प्रिमिटिव या फिर फंडामेंटल डेटा टाइप्स हैं, ठीक है। तो ये आपको सबसे पहले देना है, मतलब व्हेन यू राइट, व्हेन यू डिक्लेयर द वेरिएबल, द फर्स्ट थिंग व्हाट यू नीड टू राइट डाउन इज व्हाट, डेटा टाइप, ठीक है, डेटा टाइप। जैसे एग्जांपल देखिए, आप मैंने लिखा इंटीजर, मैंने लिखा स्ट्रिंग, मैंने लिखा डेसिमल, फिर मैंने लिखा डेट और बुलियन, ये सब क्या है? व्हाट आर ऑल दीज थिंग्स, व्हाट आर ऑल दोस थिंग, ये सब जितने भी थे यहाँ पे, ये सब क्या है? वन सेकेंड गाइस, ये सारे क्या हैं? These all are what? These all are your data types. ये सब कुछ जो आप देख रहे हैं ना, these all are data types. सबसे पहले जो आपको नजर आ रहा है, वो सब क्या है? Data type. मतलब जिस data type का variable आपको define करना है, वो data type आपको mention करना पड़ता है. If you wanted to store an integer value, तो आपको integer variable define करना है. You wanted to store string value, तो आपको string variable define करना है. Data type define करना है. If you wanted to store decimal, date, time, boolean, blob, ID, whatever, then you need to first of all say about the data type. Data type kya rahega? That is something, that is the first thing what you need to write down. After that, followed by the variable name. Jo bhi aap, this is something wo user defined hai. Ye to keyword hai. Ye to keyword hai. Integer, string, ID, date, decimal, long, double, boolean. Ye sab kya hai? These are the keywords. Jo maine bataya ki reserved hai. लेकिन दिस इज समथिंग वेरिएबल नेम, ये यूजर डिफाइंड नेम है, ये आप अपने मन से चाहे जो भी नाम आप दे सकते हो. एंड गिविंग द वैल्यू इज ऑप्शनल, आई मीन एट द टाइम ऑफ डिक्लेयरिंग अ वेरिएबल, आप जब आप एक वेरिएबल डिक्लेयर कर रहे हो, दैट टाइम यू कुड गिव द वैल्यू, और एल्स आप डिक्लेयर करने के बाद भी दे सकते हो, दोनों पॉसिबल है सेल्सफोर्स में, ठीक है. तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल है. एंड वन थिंग, इफ यू डोंट गिव एनी वैल्यू, आई मीन अभी जैसे मैंने यहाँ पे देखो, ये सारे वेरिएबल्स मैंने डिक्लेयर करे, इंटीजर प्रोडक्ट कोड, प्रोडक्ट कोड नाम का एक वेरिएबल है, उसकी वैल्यू दे सकता हूं, अगर मेरे को देनी है तो मैं दे सकता हूं. For example, I am giving the 10. Product name, ठीक है, string है. Product name string है. तो every string must be enclosed within what? This square bracket. TV, like this. ठीक है? तो at the time of declaration of variable, when you are declaring the variable, you could give the value. Or else, आप declare कर सकते हो without value के भी. Because giving the value is something which is optional. But and if you give the value is going to be get assigned. Is product code ki value kya ho jayegi? 10. Theek hai? Product code ki value kya ho jayegi? 10. But if you don't get the value, if you don't give the value at the time of declaration of a variable, if you don't give the value, jaise ki maine in sab ke saath kiya hai. I just declared the variable of every type, string hai, koi decimal hai, koi date hai, koi boolean hai. But at the time of declaration of variable, I haven't given any value. So that time it will be one thing is stored and that is what? Null. That is what? Null. So agar aap isko print karenge aur hum karke dekhenge, so you will get this word null. So if you define a variable and you don't supply the value for that variable, the by default Apex compiler will store null into that variable. So wo memory mein null aa jata hai. Aisa hai. तो अगर मुझे इसको रिप्रेजेंट करना है, मतलब इफ आई वांटेड टू रिप्रेजेंट दिस, अगर मैं इसको डायग्रामेटिकली इफ आई वांटेड टू रिप्रेजेंट, तो मैं आपको बोलूंगा देखो एक मेमोरी है, दिस वन मेमोरी लोकेशन, हालांकि उसका जो एड्रेस है, द एड्रेस इज फॉर एग्जांपल 20xu समथिंग लाइक डॉट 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 डॉट, आई डोंट नो हाउ मच बिट एड्रेस इज, हमको नहीं पता, लेकिन मैं कहूंगा कि इसका जो नाम है, उसका नाम है प्रोडक्ट कोड, ये जो नाम है प्रोडक्ट कोड, ठीक है, इसकी वैल्यू क्या है? 10, ठीक है, ऐसा. तो इस लोकेशन पे एक वैल्यू स्टोर हुई है 10, और इस लोकेशन का एक नाम दिया गया प्रोडक्ट कोड. सेकेंड जैसे प्रोडक्ट कोड, प्रोडक्ट का नेम, प्रोडक्ट नेम, उसके अंदर एक वैल्यू स्टोर है टीवी, इस तरह से, ठीक है. तो ये बेसिकली इस तरह से ना वेरिएबल जो है वो मेमोरी में स्टोर होते हैं, उसकी वैल्यू स्टोर होती है और उसको एक रेफरेंस नेम दिया जाता है, ऐसा ही. तो अगर आप इस डायग्राम यहां से, अगर मैं आपको पूछूं कि ये स्टेटमेंट यहां से यहां तक देखने के बाद आपको क्या पता चलता है, तो देन यू कैन टेल मी के फर्स्ट ऑफ ऑल डेटा टाइप, दिस इज व्हाट? डेटा टाइप इज इंटीजर, दिस इज व्हाट? वेरिएबल नेम, ठीक है, वेरिएबल नेम इज प्रोडक्ट कोड, एंड दिस इज व्हाट? दिस इज द वैल्यू ऑफ वेरिएबल. तो ये तीन चीजें हमको इस लाइन से पता चलता है. यहाँ पर क्या पता चलता है? डेटा टाइप एंड वेरिएबल नेम. यहाँ क्या मिसिंग है? वैल्यू मिसिंग है. अगर वैल्यू मिसिंग है तो वैल्यू क्या है? नल. अगर वैल्यू मिसिंग है, इफ यू हैवंट गिव द वैल्यू एट अ टाइम ऑफ डिक्लेरेशन, द वैल्यू विल बी नल, ठीक है. सो दिस इज समथिंग कॉल्ड एज वेरिएबल डिक्लेरेशन. चलो अब असाइनिंग अ वैल्यूज, जैसे मैंने आपको बताया कि आई मीन एट द टाइम ऑफ डिक्लेरेशन यू कुड असाइन द वैल्यू, और आफ्टर डिक्लेरेटिंग वेरिएबल, आप वेरिएबल डिक्लेयर, आपने वेरिएबल डिक्लेयर किया प्रोडक्ट कोड, तो आपने उसको तब वैल्यू दिया,
तब भी चलेगा, आपने बाद में दिया तो फिर पुरानी वैल्यू, फिर ये नया वैल्यू ओवरराइट हो जाएगा, दैट्स इट, दैट इज व्हाट गोइंग टू बी हैपन. तो आप जो वैल्यूज है, आप एट अ टाइम ऑफ डिक्लेरेशन ऑफ वेरिएबल यू कुड गिव, एल्स यू व्हाट वेयर यू कुड गिव, आई मीन लेटर ऑन ऑल्सो यू कैन गिव द वैल्यूज टू द प्रोडक्ट टू द वेरिएबल्स, दैट इज व्हाट आई थिंक. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं. द नेक्स्ट इज ऑपरेटर्स. Now, operators are used to perform certain different types of operations. Whenever we wanted to perform any operation, we must have the operators. We must have the operators. So, operators se kuch alag alag types hain, wo bhi dekh lo. Sabse pehla hai arithmetic ya fir jisko mathematical operators bolte hain, jisme mostly aate hain aapke plus karna hai to minus karna hai to multiplication karna hai to asterisk use karoge, division karna hai to slash use karoge. Ye division jab aap karte ho to aapko milta hai quotient. ठीक है, अगर आपको प्रिसाइसली रिमाइंडर चाहिए तो उसके लिए कोई ऑपरेटर नहीं है, फंक्शन है, दिस इज नॉट अ ऑपरेटर. जहां कहीं भी दो ब्रैकेट, ओपनिंग ब्रैकेट क्लोजिंग ब्रैकेट दिखे, हाँ ये याद रखो जो आपको समझा रहा हूं मैं, ये इसको सुन लो ध्यान से और इसको याद करो. ऐसा कोई भी जगह आगे चल के जहां पर भी आपको एक ओपनिंग ब्रैकेट एक क्लोजिंग ब्रैकेट दिखे, उसको हमने फंक्शन बोलना है. ठीक है, अब फंक्शन क्या होता है, प्रोसीजर क्या होता है, इस पर भी हमारा डिस्कशन होने वाला है आगे चल के. तो ये बेसिकली क्या, ये एक फंक्शन है. ठीक है, तो ये आपको देता है रिमाइंडर वैल्यू. मतलब आपको पता होगा कि जब हम डिवीजन परफॉर्म करते हैं, फॉर एग्जांपल इफ आई एम ट्राइंग टू डिवाइड 5 बाय 2, सो आई विल से कि 2 2 सा 4 माइनस 1. नाउ दिस इज व्हाट, दिस इज माय कोशेंट, दिस इज माय कोशेंट एंड बाय द वे दिस इज द रिमाइंडर. तो इफ यू वांटेड टू गेट कोशेंट, अगर आपको कोशेंट वैल्यू चाहिए तो यू विल से 5 डिवाइडेड बाय 2, ठीक है, विल गिव यू कोशेंट, विल गिव यू 2. ठीक है, लेकिन अगर आप math dot mod यूज करते हो ना, इफ यू यूज दिस फंक्शन, तो उसको 5,2 देना पड़ता है विद इन ब्रैकेट, 5,2 विद इन ब्रैकेट यूज करना सिखाऊंगा मैं आपको, तो आपको मिलेगा रिमाइंडर, एंड रिमाइंडर इज व्हाट 1. तो डिविजन में ना दो अलग अलग तरह के रिजल्ट होते हैं, क्वेश्चंट और रिमाइंडर. तो उसके लिए फिर दो, एक ऑपरेटर है हमारे पास, वन इज द ऑपरेटर, ये है स्लैश इज ऑपरेटर, डिविजन ऑपरेटर बोलते हैं, बट इट गिव्स द क्वेश्चन. And if precisely you wanted to have the remainder, तो function है उसके लिए आपके पास, operator नहीं है कोई भी, हाँ लेकिन एक function होता है. Math एक class है, math क्या है, एक class है, उसका function है mod, उसका function है mod. अच्छा एक चीज और यहाँ पर discussion के दौरान दिमाग में आई है, काफी मरतबा शायद मैंने Salesforce के बारे में आपसे ये कहा कि जब आप development पे जाओगे तो आप एक चीज notice करना, काफी सारी classes ready-made है, काफी सारी क्लासेस जो है ना वो रेडीमेड है, एक्चुअली 70% कोड रेडीमेड है, ये मान के चल सकते हो आप. मतलब आपको ओवरऑल जो प्रोग्रामिंग एफर्ट रहता है ना अपना, वो करीब करीब 30% रहता है जो हम नई चीजें बनाते हैं. बस ज्यादातर सूरतों में ऐसा देखने में आएगा आपको कि काफी सारी चीजें रेडीमेड है, तो उसमें से ना काफी सारी क्लासेस मिलेंगे आपको. अब मैथ एक क्लास है, मैथ एक क्लास है, ठीक है, मैथ एक क्लास है, ओके. देखिए इसमें बहुत सारे फंक्शंस है, ये सारे रेडीमेड फंक्शंस है. ये क्लास क्या है, इसका सिस्टम क्लास, पहले से बनाई हुई क्लास है, ठीक है, स्टैंडर्ड क्लास जिसको बोलते हैं, और उसमें सारे ये सारे फंक्शंस होते हैं, इतने सारे फंक्शंस होते हैं. ऐसा और ऐसा काफी सारी क्लासेस हैं जो आप रेडीमेड क्लासेस हैं जो आप यूज करने वाले हो, तो उसी में एक क्लास आती है मैथ डॉट मॉड. तो आप देखो इसके पहले कि आप छोटा सा भी टाइप करो तो आपको इंटेलिजेंस मिल जाता है. तो यहाँ पर आपको दो फंक्शंस देने हैं, एक सर्व है. तो अगर मैं देखता हूँ कि 5 डिवाइडेड बाय 2, ठीक है, तो इस सूरत में जो मेरे को रिजल्ट मिलेगा वो मिलेगा ऊपर. अभी सब इंप्लीमेंट करने वाले हैं अपन, सो डोंट वरी अबाउट दिस. मैं सिर्फ आपको ये दिखाना चाहता था कि प्रोग्रामिंग के दौरान यू विल ऑब्जर्व वन थिंग कि 70-80% और रादर 60-80% थिंग्स आर एक्चुअली रेडीमेड, एंड वी जस्ट नो वी विल बी जस्ट लर्निंग हाउ टू यूज दोज क्लासेस एंड द मेथड्स ऑफ दोज क्लासेस, दैट इज व्हाट द थिंग. ठीक है, ऐसा है. अच्छा प्लस वैसे तो अरिथमेटिक ऑपरेटर है, मतलब इट विल यूजुअली परफॉर्म अरिथमेटिक एडिशन, लाइक 5 + 2 = 7 है ना, सो दिस इज व्हाट द प्लस ऑपरेटर डू. प्लस ऑपरेटर का एक काम और होता है. अब यहाँ तो ये आपने दिस इज वन ऑफ द इंटीजर वैल्यू, ये भी एक इंटीजर वैल्यू है, तो जब आप प्लस को इंटीजर डबल डेसिमल या लॉन्ग, ये जो न्यूमेरिकल वाले जो डेटा टाइप्स हैं, देखिए अगर मैं इंटीजर बोलता हूं तो भी वो न्यूमेरिकल डेटा टाइप को रिप्रेजेंट करता है, अगर मैं आपको डबल बोलता हूं तो वो भी न्यूमेरिकल डेटा टाइप को रिप्रेजेंट करता है, डेसिमल बोलता हूं तब भी और लॉन्ग भी. तो अगर आपका डेटा टाइप इनमें इन चारों में से कोई भी है, अगर आपका डेटा टाइप है इंटीजर, अगर आपका डेटा टाइप है लॉन्ग, अगर आपका डेटा टाइप है डेसिमल, अगर आपका डेटा टाइप है डबल, तो प्लस विल परफॉर्म द नॉर्मल मैथमेटिकल ऑपरेशन, एडिशन वाला जो ऑपरेशन होता है.
लेकिन अगर आपका एक भी डेटा टाइप स्ट्रिंग है, एक भी डेटा टाइप स्ट्रिंग है, अगर मतलब दो दो चीजें हैं, जैसे एक है स्ट्रिंग वेलकम, स्ट्रिंग है तो सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में रहेगा, और उसके बाद में आपने प्लस दे दिया तो 2000, तो यहाँ पे कंपाइलर कंफ्यूज नहीं होता है, आपको भी कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं, इट विल परफॉर्म, यू नो प्लस विल नाउ रिप्रेजेंट, अब ये मैथमेटिकल ऑपरेटर नहीं रहता है, इट बिकम्स अ कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर। ये कॉन्कैटिनेशन मतलब होता है दो चीजों को जोड़ देना, जॉइनिंग ऑपरेटर बन जाता है। सो व्हाट इट विल डू इज लाइक, यू नो कि अगर एक भी स्ट्रिंग है तो वेलकम प्लस 2000 विल रिप्रेजेंट वेलकम 2000 विदाउट एनी स्पेस इन बिटवीन, तो प्लस विल बिकम कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर व्हेनेवर वन डेटा, यू नो योर आउट ऑफ 2, 3, 4 जो भी डेटा है आपके पास में, दो चीजों का एडिशन है, तीन चीजों का एडिशन है, पांच चीजों का एडिशन है, 50 चीजों का एडिशन है, और उसमें से एक वैल्यू स्ट्रिंग है, सो प्लस विल बिकम कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर। और अगर सारी स्ट्रिंग है तो भी ऐसे ही होगा, वेलकम हैदराबाद, वेलकम विदाउट स्पेस हैदराबाद, इट बिकम्स 5000 प्लस इंडिया, तो 5000 पहले आएगा फिर इंडिया बाद में आएगा, ऐसा है। तो ये प्लस दो तरह से काम में आता है, एक होता है अरिथमेटिक नॉर्मल एडिशन, अरिथमेटिक मैथमेटिकल एडिशन के लिए, और दूसरा होता है कॉन्कैटिनेशन के लिए, मतलब दो चीजों को जोड़ने के लिए। लेकिन वो तभी पॉसिबल है कि जब आपके डेटा में से कोई एक डेटा आपका स्ट्रिंग हो, ठीक है। ये था पहला ऑपरेटर। अब दूसरी कैटेगरी ऑफ ऑपरेटर्स है आपका रिलेशनल ऑपरेटर्स, जिसको हम नॉर्मली रिलेशनल या फिर कंपैरिजन ऑपरेटर्स बोलते हैं, जिसमें आता है आपका लेस देन इक्वल्स टू, ग्रेटर देन इक्वल्स टू, और डबल इक्वल्स टू इज यूज्ड टू हैव द कंपैरिजन, टेक्स्ट कंपैरिजन। और दो तरह के कंपैरिजन होते हैं, टेक्स्ट और बाइनरी, मैं आपको समझाता हूँ। तो डबल इक्वल्स टू हो जो होता है दैट रिप्रेजेंट टेक्स्ट कंपैरिजन एंड दिस इज नॉट इक्वल्स टू, ठीक है। नाउ एक और फंक्शन होता है, एक और फंक्शन होता है अपेक्स में, जिसका नाम होता है इक्वल्स फंक्शन। सिस्टम क्लास होती है और उसका एक मेथड है इक्वल्स। इक्वल्स इज व्हाट? इक्वल्स इज अ मेथड, इक्वल्स इज अ फंक्शन। कभी मैं मेथड बोलता हूँ, कभी मैं फंक्शंस बोलता हूँ, दिस इज वन एंड सेम थिंग, डोंट वरी। मेथड एक कॉमन वर्ड है, मेथड जो है एक कॉमन वर्ड है। एक बात और है समझते हुए चलो, मेथड एक कॉमन वर्ड है, मेथड एक कॉमन वर्ड है। मेथड के दो पार्ट्स होते हैं, समथिंग कॉल्ड एज फंक्शन और दूसरा पार्ट होता है प्रोसीजर। मेथड्स दो तरह की होती हैं, फंक्शंस और प्रोसीजर। तो आपको इसके ऊपर डिस्कशन होने वाला है, ठीक है। तो अब मैं अगर बहुत स्पेशलाइज्ड होके बोलूं तो मैं या तो फंक्शन बोलूंगा या प्रोसीजर बोलूंगा, बट अगर मुझे जनरल टर्मिनोलॉजीज में बात करनी है तो फिर मैं मेथड्स बोलूंगा, ठीक है। ऐसा है तो ये होता है, मतलब डिस्कशन के दौरान कभी मैं मेथड्स बोलता हूँ, कभी मैं फंक्शंस बोलता हूँ, प्रोसीजर बहुत ही कम बोलता हूँ, क्योंकि प्रोसीजर का एक्चुअली मीनिंग क्या है जब हम समझ जाएंगे तब हम बोलेंगे हाँ ये एक प्रोसीजर है। तो होता है ये चीज जनरली, तो हम देखने वाले आगे चल के। डिफरेंस हमको समझना है कि डबल इक्वल्स टू और इक्वल फंक्शन के बीच का डिफरेंस क्या है। अगर इफ यू पुट, यू नो बिटवीन टू डेटा, इफ यू पुट डबल इक्वल्स टू, देन द अपेक्स कंपाइलर विल परफॉर्म द टेक्स्ट कंपैरिजन। अब टेक्स्ट कंपैरिजन क्या होता है और बाइनरी कंपैरिजन क्या होता है, देखते हैं। नाउ लेट्स अंडरस्टैंड कि देयर आर टू स्ट्रिंग, स्ट्रिंग नंबर वन एंड स्ट्रिंग नंबर टू। द स्ट्रिंग नंबर वन का डेटा है ये वाला हेलो, जिसमें सारी स्मॉल केसेस हैं, स्मॉल केस लेटर्स हैं। स्ट्रिंग टू भी हेलो ही है, लेकिन उसमें सारे आपके अपर केस लेटर हैं। नाउ अगर मैं स्ट्रिंग वन को कंपेयर करता हूँ, आई विल मेक अ कंपैरिजन ऑपरेटर, यानी डबल इक्वल्स टू दे के देखता हूँ, तो डबल इक्वल्स टू विल एक्चुअली परफॉर्म द टेक्स्ट कंपैरिजन। टेक्स्ट मतलब कैरेक्टर बाय कैरेक्टर, वो देखेगा ये एच है क्या, पहला कैरेक्टर, इसका पहला कैरेक्टर एच है क्या है, उसको इस चीज से फर्क नहीं पड़ता कि ये स्मॉल एच है और कैपिटल एच है। यू नो इन द टेक्स्ट कंपैरिजन, प्लीज राइट इट डाउन, इन द टेक्स्ट कंपैरिजन कैपिटल एंड स्मॉल same letter with the capital and small, or rather you know ek simple line mein mere ko bolna hai to text comparison is not case sensitive, in short the text comparison is not case sensitive, to your plus h and the small h will represent the same thing. One second guys, Guys, I'm just back in 2 minutes. मैं रिकॉर्डिंग को स्टॉप करके जा रहा हूँ, पॉज करके मैं 2 मिनट में वापस आ रहा हूँ, प्लीज बी ऑन द लाइन। ओके, सो व्हाट वी आर डिस्कसिंग अबाउट के हाउ एग्जैक्टली दिस इक्वल फंक्शंस एंड इक्वल ऑपरेटर इज डिफरेंट, ठीक है, द डिफरेंस बिटवीन इक्वल ऑपरेटर एंड इक्वल्स फंक्शन।
So whenever you apply this equal operator between, between two data, it could be string, it could be any other data of primitive, it could be long, it could be two integer values, it could be two double values, it could be two decimal values, it could be two IDs also. Okay, so this is applicable to every data. ऐसा कोई नहीं operator है, ऐसा कोई भी operator नहीं है जो किसी data type पे नहीं चलता है. First of all, आपने जितने भी data types देखे हैं, ऐसे object को छोड़ के, primitive की बात कर रहा हूँ मैं, तो आपने जितने भी data types देखे हैं अभी, उनके ऊपर सबके ऊपर ये applicable है. You know, सबके ऊपर ये applicable है. ठीक है, S object और object को छोड़ के, sorry, दो data है इसमें, बाकी सारे integer, आपके ID, आपके long, double, string, है ना, उन सबके ऊपर ये applicable है सारे operators. तो अगर हम दो string के बीच में इस तरह से equal, double equals to operator देते हैं, double equals to का मतलब आपका comparison operator. So it will just try to see कि the first position of this string contains which character. So the in the first position I could see this h. Here also in the first position there is h. Okay, it will say कि हाँ चलो पहला position पे same character है. The second character is e. Here also it is e. Third and fourth and LLO, something like that. It will just try to compare character by character. हाँ, अगर यहाँ कुछ और होता, for example यहाँ पे d होता, ठीक है, कोई भी d, जरूरी नहीं कि small हो, ये होता, then it will say कि हाँ नहीं नहीं नहीं, ये string अलग है और ये string अलग है. बट अगर कैरेक्टर बाय कैरेक्टर, जितने कैरेक्टर जिस पोजीशन पे पहली स्ट्रिंग में है उसी पोजीशन पे सेकंड स्ट्रिंग में भी अवेलेबल है. सो अकॉर्डिंग इफ यू पुट अप दिस कंपैरिजन ऑपरेटर बिटवीन दीज टू, सो इट विल रिजल्ट यू कि हाँ ये दोनों स्ट्रिंग जो है वो सेम है. और यही सेम चीज अगर आप इक्वल्स फंक्शन को दोगे, इक्वल्स फंक्शन को दोगे तो इक्वल्स फंक्शन के अंदर दोनों स्ट्रिंग के नाम देंगे हम, स्ट्रिंग वन कॉमा स्ट्रिंग टू, सो इट विल से कि नहीं ये दोनों अलग है. उसका वजह क्या होता है कि द इक्वल फंक्शन विल परफॉर्म द बाइनरी कंपैरिजन या फिर ASCII कंपैरिजन. चलिए ASCII क्या होता है इसके ऊपर जान लीजिए. ASCII का फुल फॉर्म होता है अमेरिकन स्टैंडर्ड कोड फॉर इंफॉर्मेशन इंटरचेंज. ठीक है, कीबोर्ड पे जितनी भी कीज होती हैं जिसमें ए से लेकर जेड तक और नंबर 01 से लेके 0 तक, उसके अलावा सारे स्पेशल सिंबल्स, उसके अलावा सारे आपके कंट्रोल कीज लाइक आपका शिफ्ट होता है, टैब होता है, कैप्स होता है, कंट्रोल होता है, फंक्शन होता है, विंडोज होता है, उसके बाद आपके एरो कीज आती हैं प्लस ऊपर अपना जो है टॉप डाउन और राइट लेफ्ट वाली, उसके अलावा जितनी भी कीज होती है, एवरी की ऑन द कीबोर्ड हैव वन कोड एंड दैट कोड इज कॉल्ड एज ASCII कोड. एवरी की ऑन द कीबोर्ड हैव वन कोड, दैट कोड इज कॉल्ड एज ASCII कोड. And ASCII is actually different. You know, ASCII is different for the capital and the small. Let me show you that. You know, ye basically, you know, if you try ASCII values, you know, just let me go with this. ASCII ka table jo hai. So you will be finding this. Ki agar hum dekhen, नहीं यहाँ पे देखो सारे लिखा हुआ है. कैपिटल ए का ASCII है 65, लेकिन स्मॉल ए का ASCII है 97. दीज आर द टू डिफरेंट, ऑल्दो कैरेक्टर कुड बी सेम, लेकिन ASCII वैल्यू अलग है. अगर इफ यू प्रेस कैपिटल ए तो ASCII वुड रिटर्न 65, इफ यू प्रेस स्मॉल ए ASCII वुड रिटर्न 97 इन दैट केस. सो जब आप इक्वल्स फंक्शन को लाते हो और उसमें ये दोनों स्ट्रिंग देते हो तो इट विल ट्राई टू कंपेयर. यहाँ पर आएगा एच का ASCII, स्मॉल एच का ASCII और कैपिटल एच का ASCII, जो कि ऑब्वियसली डिफरेंट रहेगा. स्मॉल एच का ASCII अगर मैं देखना चाहता हूँ तो स्मॉल एच का ASCII आता 104 और कैपिटल एच का जो ASCII आता दैट 72. नाउ दीज आर टू डिफरेंट वैल्यूज. तो इन द फर्स्ट कंपैरिजन इटसेल्फ इट विल से कि द स्ट्रिंग्स आर नॉट इक्वल, द स्ट्रिंग्स आर डिफरेंट. दैट इज व्हाट इट विल गोइंग टू गिव यू द रिजल्ट, यू नो, इट विल गोइंग टू गिव यू दिस रिजल्ट. ये फर्क है. इट विल से कि हाँ ये जो रिजल्ट है, दीज रिजल्ट्स आर डिफरेंट एक्चुअली. ये आता है, दिस इज द डिफरेंस बिटवीन इक्वल्स फंक्शन और डबल इक्वल्स टू के बीच में. डबल इक्वल्स टू इज नॉट केस सेंसिटिव, इक्वल्स फंक्शन इज केस सेंसिटिव. अगर आपको छोटे टर्म्स में याद रखना है इसको तो आप इस तरह से याद रख सकते हो कि डबल इक्वल्स टू इज नॉट केस सेंसिटिव, जबकि इक्वल्स फंक्शन जो होता है वो केस सेंसिटिव होता है, क्योंकि वो बाइनरी कंपैरिजन करता है, वो ASCII कंपैरिजन परफॉर्म करता है. इट विल परफॉर्म द ASCII कंपैरिजन. ASCII का जो बाइनरी निकलता है ना, फोर डिजिट का निकलता है, फॉर एग्जांपल 9 है तो 9 का जो बाइनरी होता है इट्स 1001 और 7 का बाइनरी होता है 0111. ठीक है, ये वैल्यूज आती हैं. 65 है अगर तो 65 का जो ASCII होता है, कैपिटल ए और स्मॉल ए का कंपेयर कर रहा हूँ तो इट्स 0101. ठीक है, और 5 का ASCII होता है 014 और 15, ये 0110 एंड 010. दिस इज व्हाट
क्लास की, तो ये बाइनरी कंपैरिजन इसको बोलते हैं। बट मैं ये नहीं बता रहा था आपको क्योंकि ये थोड़ा सा टिपिकल है, ये जिसको कंपैरिजन आता है वही समझ सकता है। तो नॉर्मल वे में हम ये समझ सकते हैं एटलीस्ट, भले हम बाइनरी ना समझें, बाइनरी कैसे निकालते हैं वो आपको नहीं समझ में आएगा तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हाँ ASCII तो आप समझ सकते हो। 97 आपको समझ में आता है, 65 आपको समझ में आता है, उसका बाइनरी निकालना नहीं पता तो कोई दिक्कत नहीं, पता करना है तो कभी पूछ लेना मुझसे, मैं समझा दूंगा, छोटे से लॉजिक है वो, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो एनीवे दिस इज व्हाट द थिंग इज ऑल अबाउट, 8421 कोड इसमें यूज होता है, 8421 कोड के थ्रू ये सब निकाला जाता है। क्या छोड़ो, आगे बढ़ते हैं, मैंने कहा ना डिटेल्स में नहीं जाना है। एनीवे द नेक्स्ट काइंड ऑफ ऑपरेटर इज इंक्रीमेंट ऑब्लिक डिक्रीमेंट ऑपरेटर। प्लस प्लस विल इंक्रीमेंट वैल्यू बाय 1, माइनस माइनस विल इंक्रीमेंट द वैल्यू बाय डिक्रीमेंट द वैल्यू बाय 1। So, जैसे कस्टमर एज की मैं एक इंटीजर वेरिएबल डिफाइन किया, विद दिस डेफिनेशन, विद दिस डिक्लेरेशन, व्हाट आई हैव डन, आई क्रिएटेड वन ऑफ द वेरिएबल विद द नेम कस्टमर एज, जिसका डेटा टाइप है इंटीजर और जिसकी वैल्यू है 24। नाउ कस्टमर एज प्लस प्लस विल इंक्रीमेंट दिस वैल्यू बाय 1, एंड यू नो कस्टमर एज माइनस माइनस, कस्टमर कोड माइनस माइनस विल एक्चुअली डिक्रीमेंट दिस वैल्यू बाय 1, दैट इज व्हाट, इफ इट वाज 45 इट बिकम्स 44, इट विज इफ प्लस प्लस के 24 था तो 25 बन जाएगा। अ प्रीटी सिंपल कांसेप्ट, ज्यादा डिस्कशन करने की आवश्यकता नहीं है। लेट्स नाउ टॉक अबाउट सम ऑफ द लॉजिकल ऑपरेटर्स एंड और नॉट। हो सकता है आप में से कई लोगों ने ये पढ़ा है, हो सकता है आप में से कई लोगों ने नहीं पढ़ा है, हम ये कंसिडर करेंगे कि आपने इसको नहीं पढ़ा है, ठीक है। सो एंड ऑपरेटर जो होता है बेसिकली इट परफॉर्म्स सिंपल, आई कुड से अ सिंपल या लॉजिकल मल्टीप्लीकेशन, ठीक है। एंड विल परफॉर्म लॉजिकल मल्टीप्लीकेशन, और एंड कंडीशन लगाने का मतलब होता है कि अगर जैसे दो कंडीशंस है ना, दो कंडीशंस है, आई मीन या दो चीजें हैं, तो इसे कंडीशन वन और कंडीशन टू, फॉर एग्जाम्पल दिस इज माय कंडीशन, फॉर एग्जाम्पल वन, ठीक है, कंडीशन वन एंड फॉर एग्जाम्पल कंडीशन टू। अगर मैं ऐसा देता हूं कंडीशन वन एंड कंडीशन टू, फॉर एग्जाम्पल ट्राई टू अंडरस्टैंड द लॉजिक, तो बोथ कंडीशन नीड्स टू बी सेटिस्फाइड, बोथ कंडीशन नीड्स टू बी सेटिस्फाइड, कंडीशन वन का भी सेटिस्फाई होना जरूरी है और कंडीशन टू का भी सेटिस्फाई होना जरूरी है। अगर दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो ही हम लूप में एंटर करेंगे, देन ओनली वी विल बी एंटरिंग इनटू लूप, तभी हम लूप में एंटर करेंगे या जो भी स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट होगी, अदरवाइज नहीं होगी, ठीक है, अदरवाइज नहीं होगी, ठीक है। ये है कंडीशनल ऑपरेटर, ये अच्छे से और अगर समझना है तो जब मैं इसको यूज करूंगा ना एक्चुअली, तब ज्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। अभी आपको सिर्फ ये बताना है मुझे कि एंड ऑपरेटर लगाने का मतलब होता है कि इट मेक्स अ कंपल्शन कि दीज टू कंडीशन शुड बी सेटिस्फाइड, दिस टू कंडीशन, दिस इज कंडीशन वन एंड कंडीशन टू, दीज टू कंडीशन शुड बी सेटिस्फाइड, इफ एनी वन ऑफ द कंडीशन इवन फेल्स द होल लॉजिक विल बी फेल्ड, यू नो द होल लॉजिक विल बी रोल बैक and nothing is going to be get executed. ये है आपका and. तो and के लिए double and operator होता है, double and. अगर आप यही चीज को और से replace करते हो ना, then what is the differences? Simple differences like और का मतलब होता है कि if any one of the condition satisfy, you know, if this is or instead of and, if it is or, so if even any one of the condition satisfy, चाहे ये satisfy हो और ये fail हो जाए, चाहे ये satisfy हो ये fail हो जाए, चाहे ये दोनों ही सेटिस्फाई हो जाए, तब भी आपका लूप एग्जीक्यूट होगा, आपकी स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होंगी। तो इफ ईदर ऑफ वन कंडीशन इज सेटिस्फाइड एंड यू वांटेड टू एग्जीक्यूट द लॉजिक, देन वी एक्चुअली गो विद द ऑर ऑपरेटर। बट इफ यू वांटेड टू पुट दिस कंपल्शन कि दिस कंडीशन शुड बी सेटिस्फाइड इवन दो दिस कंडीशन शुड ऑल्सो बी सेटिस्फाइड, देन यू वांटेड टू पुट दिस रिस्ट्रिक्शन कि आई वांटेड दिस कंप्लीट स्टेटमेंट टू बी गेट सेटिस्फाइड, कंडीशन वन शुड ऑल्सो सेटिस्फाई, इवन कंडीशन टू शुड ऑल्सो सेटिस्फाई, देन यू शुड पुट द एंड ऑपरेटर। एंड इफ यू वांटेड टू कि हाँ हम दोनों में से कोई एक भी हो गया है अगर सेटिस्फाई, तो भी अपन जो है आगे का लॉजिक एग्जीक्यूट करेंगे, तब अपन और रखेंगे। एंड नॉट इज एक्चुअली टू इनवर्स द लॉजिक, इफ आई वॉन्टेड टू पुट दिस के इफ एज, यू नो इफ एज इज नॉट इक्वल्स टू समथिंग लाइक दैट, तो आगे नहीं बढ़ना। If
इफ एनुअल रेवेन्यू इज नॉट इक्वल टू दिस मच तो आगे नहीं बढ़ना, मतलब इफ नॉट ऑपरेटर इज टू एक्चुअली फॉर द रिवर्स कंडीशन, यहाँ पे अपने कुछ रिवर्स पॉइंट ऑफ व्यू से कंडीशन चेक करनी होती तब अपन नॉट देखते हैं, तो नॉट यूजुअली इक्वल टू के साथ लगता है, नॉट इक्वल टू है ना, इस तरह से तो देखेंगे। इसके बाद आते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर्स। असाइनमेंट ऑपरेटर्स में दिस इज समथिंग प्लस इक्वल टू, तो इक्वल टू जैसे आपने यहाँ पे यूज किया अभी, कस्टमर कोड इक्वल्स टू दिस वैल्यू, ये जो वैल्यू है यू नो दिस वैल्यू इज विल बी गेट असाइंड टू दिस वेरिएबल, ये असाइनमेंट ऑपरेटर। असाइनमेंट ऑपरेटर काम क्या है, राइट साइड की वैल्यू उठा के लेफ्ट साइड में पटक देना, बट लेफ्ट साइड शुड बी अ वेरिएबल। वेरिएबल क्या होता है, मेमोरी होती है, वेरिएबल एक्चुअली मेमोरी है। वैल्यूज कहाँ स्टोर हो सकती है, मेमोरी में ही स्टोर हो सकती है, ठीक है, वैल्यूज जो है वो मेमोरी में ही स्टोर हो सकती है, तो ये होता है आपका असाइनमेंट ऑपरेटर। तो उसके बाद में असाइनमेंट ऑपरेटर में कुछ और चीजें हैं, जैसे प्लस इक्वल्स टू इंक्रीमेंट करके स्टोर करना, मतलब देखो ये जो फंक्शन है ना, इसको मतलब अगर फॉर एग्जाम्पल आपने कहीं तो भी ये ऐसा डिक्लेयर किया था, ठीक है, तो आप एक तो ये ऑपरेटर यूज कर सकते हो, आप एक तो ये ऑपरेटर यूज कर सकते हो, या एक और तरीका है इसको करने का, मतलब आप प्लस प्लस के बजाय, मतलब फॉर एग्जाम्पल अब प्लस प्लस विल ओनली इंक्रीमेंटेड बाय 24 से 25 ही लाएगा, और मेरे को मान के चलो कि इस वैल्यू को 10 से इंक्रीमेंट करना है, तो मैं करूंगा प्लस इक्वल्स टू 10, प्लस इक्वल्स टू 10, तो यहाँ पर मेरे को 24 प्लस 10 मेरे को मिल जाएगा, एज विल बी योर 34, कस्टमर के एज की जो वैल्यू 34। तो ये थोड़ा सा समझो आप, कि अगर आप प्लस प्लस देते हो, यू नो कस्टमर एज आपने डिफाइन किया 24 के साथ, और कस्टमर एज प्लस प्लस करोगे, इंक्रीमेंट ऑपरेटर दोगे, तो वो एक से इंक्रीमेंट होगा, और प्लस इक्वल्स टू दिया तो प्लस इक्वल्स टू के बाद आप यहाँ पे आप कोई भी वैल्यू दे सकते हो, यहाँ पर आप कोई भी वैल्यू दे सकते हो, आपको 100 से इंक्रीमेंट चाहिए 100 दीजिए, है ना, ऐसा है ये। तो ये फायदा होता है आपका प्लस इक्वल्स टू का, ठीक है, प्लस इक्वल्स टू मतलब अब आप कितने से इंक्रीमेंट करना चाहते हो वो दो, प्लस प्लस दोगे तो कंपलसरी एक से ही इंक्रीमेंट, माइनस माइनस दोगे तो एक से डिक्रीमेंट होगा, प्लस इक्वल्स टू दोगे तो फिर आप वैल्यू दीजिए, आपको कितने से इंक्रीमेंट चाहिए आप वो वैल्यू दीजिए, माइनस इक्वल्स टू दोगे तो आपको कितने से डिक्रीमेंट चाहिए वो वैल्यू दीजिए, मल्टीप्लाइड बाय इक्वल्स टू कितने से मल्टीप्लाई करना है, डिवाइड बाय इक्वल्स टू कितने से डिवाइड करना है, ठीक है। तो ये बेसिकली ऑपरेटर इस तरह से काम करते हैं, ठीक है, और यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स है, हाँ प्लीज गो विद दिस एग्जाम्पल्स, मैं टॉपिक्स को आगे बढ़ा रहा हूँ, लेकिन हाँ मैं लेता हूँ कुछ एग्जाम्पल ऑफकोर्स, बाकी थोड़ा सा थ्योरी ना आप लोग भी एक बार देखो, एंड आई हैव शेयर दिस नोट ऑन टू द ड्राइव, ड्राइव में है ये, पूरा डाउनलोड कर लो, ये कंप्लीट सेट ऑफ नोट्स है, ठीक है, पूरा आखिरी तक जो लास्ट टॉपिक पढ़ना है, कुछ चीजें अपेंड कर लूंगा मैं, बिकॉज हर बैच में कुछ ना कुछ चीजें जुड़ जाती है, सो ऑफकोर्स वो जब जब मैं अपडेट करूंगा तो इसको मैं ड्राइव पे अपडेट करता चला जाऊंगा, एंड अगर मैं भूलता हूँ तो प्लीज आप लोग मेरे को याद दिलाएंगे। सो फिलहाल तो मैंने कोई अपडेशन नहीं करे इसमें, सो तो फॉर एग्जाम्पल एक वेरिएबल डिफाइन किया हमने बैलेंस अमाउंट नाम का, जिसका डेटा टाइप है इंटीजर, जिसकी वैल्यू है 2000। नाउ बैलेंस अमाउंट इक्वल्स टू बैलेंस अमाउंट प्लस 4000 करोगे अगर आप, मतलब बैलेंस अमाउंट प्लस 4000, ये भी एक स्टेटमेंट है, ये भी एक स्टेटमेंट है, तो 2000 प्लस 4000 मतलब बैलेंस अमाउंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 6000। अब यही स्टेटमेंट को लिखने का दूसरा तरीका है, ठीक है, आपको क्या करना है, यू वॉन्टेड दिस वैल्यू टू बी गेट इंक्रीमेंटेड बाय 4000, इनिशियल वैल्यू इसके अंदर 2000 है, आप चाहते हो कि वो 4000 से इंक्रीज हो जाए, तो आप ये पूरा स्टेटमेंट बैलेंस अमाउंट इक्वल्स टू फिर से लिखो बैलेंस अमाउंट, तो कंपाइलर जो है वो इसकी वैल्यू फेच करेगा, है ना, उसको रिप्लेस करेगा 2000 से यहाँ पे एट द रन टाइम इट विल बी गेट रिप्लेस विद 2000 प्लस 4000, अब इसकी वैल्यू आएगी 6000, दैट 6000 विल बी गेट स्टोर्ड इनटू बैलेंस अमाउंट, ये भी एक तरीका है। दूसरा तरीका है बैलेंस अमाउंट प्लस इक्वल्स टू 4000, यहाँ पे उसका फायदा नजर आता है, ठीक है। अच्छा, इस स्टेटमेंट में और इस स्टेटमेंट में आपके हिसाब से क्या डिफरेंस नजर आता है, क्या ऑब्जर्व करते हो आप यहाँ, ये स्टेटमेंट में दोनों का ऑपरेशन सेम ही है, दोनों का रिजल्ट भी सेम है, ये यहाँ पर ये स्टेटमेंट भी आपको बैलेंस अमाउंट की वैल्यू 6000 करके दे रहा है, और यहाँ पर भी बैलेंस अमाउंट का वैल्यू 6000 हो रहा है, दोनों में क्या फर्क नजर आता है आपको, कुछ ना कुछ तो नजर आता है, क्या नजर आता है आपको, नहीं आमिरा तेरे से आंसर नहीं चाहिए मेरे को, तू सीएसई वाली नहीं, बंद करो, आमिरा से आंसर नहीं चाहिए मेरे को,
जो लोग नॉन सीएसई वाले हैं ना वो थोड़ा सा बताओ, जैसे अजय है, अक्षय है, चेतन भी शायद, दिव्या, हर्ष, तुम लोग नॉन कोडिंग वाले हो, तुम लोग बताओ इन दोनों स्टेटमेंट को देख के क्या फर्क नजर आता है? ज्योत्सना है, प्रज्वल है, सोहेल भी सीएसई वाला है, सोहेल भी आंसर नहीं देगा इसका, सूरज, उमेश भी आंसर नहीं देगा. क्या नजर आता है गाइस, फर्क क्या नजर आता है, डिफरेंस ये दोनों स्टेटमेंट को देखते हुए क्या डिफरेंस नजर आता है? कुछ ना कुछ तो नजर आता होगा तुम्हें. मैंने बहुत भारी चीज पूछ ली यार लगता है सर ऊपर वाला बहुत लेंदी लग रहा है। आज. हाँ यार यही तो है, सिंपल सी बात है. तुम लोग कहाँ इतनी धांसू धांसू चीजें सोच रहे हो, सिंपल सी बात है. इसमें ये ज्यादा नंबर ऑफ कैरेक्टर कंज्यूम कर रहा है, ये कम नंबर ऑफ कैरेक्टर कंज्यूम कर रहा है, बस इतना सा फर्क है. चलो अब ये बात क्यों निकाली उसका रीजन बता. तो देखो अपेक्स कैसा है, हम लोग अपेक्स पढ़ने जा रहे हैं. अपेक्स क्लाउड बेस्ड है, कल ही बताया. सारी चीजें कहाँ अवेलेबल है, क्लाउड पे. प्रोग्राम कहाँ टाइप करेंगे अपन, क्लाउड पे. प्रोग्राम एग्जीक्यूट कहाँ होगा, क्लाउड पे. प्रोग्राम कंपाइल कहाँ होगा, क्लाउड पे. प्रोग्राम स्टोर कहाँ होगा, क्लाउड पे. तो जो आपका अपेक्स रन टाइम इंजन होता है ना, उसकी अपनी कुछ गवर्नर लिमिट्स है, ठीक है. अब ध्यान से सुनो और लिखो, मुझे पता है आप लोग को याद नहीं रहेगा. जब भी हम प्रोग्राम टाइप करते हैं, प्रोग्राम टाइप करते हैं, तो आपकी ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन से जितनी भी क्लासेस बनी है, तो देखो समझाते हैं. जैसे अब मुझे यहाँ भी देख सकते हैं, यूज गो टू द सेटअप बिल्ड और क्रिएट पे जाओ, और यहाँ आने के बाद में ना, सॉरी, डेवलप पे जाओ. डेवलप पे जाने के बाद ये दिख रहा है आपको, क्लासेस और ट्रिगर, ये दो चीजें जो हम लिखते हैं. हम क्लासेस लिखते हैं, हम ट्रिगर्स लिखते हैं, या हम लिखेंगे आगे चल के. तो अभी तो फिलहाल कुछ यहाँ पे स्टैंडर्ड क्लासेस होंगी, जैसे कि ओपन करके देखता हूँ. अब ये क्लास है, ठीक है, ये स्टैंडर्ड क्लास आपने नहीं बनाई. तो ये दिख रहा है 1 लाइन 2 लाइन 3 लाइन 4 लाइन, ठीक है. ये तो कमेंट है, इसको छोड़ दो. 6 7 8, तो यहाँ मैं क्या क्या गिन रहा हूँ, लाइन, इस क्लास की लाइन गिन रहा हूँ. ऐसे जितनी भी क्लासेस, ठीक है, ऐसे जितनी भी क्लासेस है, फिलहाल ये इतनी सारी क्लासेस है, ये सारी स्टैंडर्ड क्लास है, ठीक है, ये सारी स्टैंडर्ड क्लास है. तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन पे आपने जितनी भी क्लासेस बनाई है, सबका मिला के आपने जितने भी ट्रिगर्स बनाए हैं, ठीक है, अभी नहीं बनाए आप, नहीं दिखेगा, उसका भी लाइंस मिला के, ये मैं क्या बता रहा हूं आपको, ऑर्गेनाइजेशन की कैपेसिटी बता रहा हूं, एक प्रोग्राम की नहीं. लोगों को इसमें कंफ्यूजन होता है, ये गवर्नर लिमिट सुनने से पहले सुन लो कि मैं क्या बता रहा हूँ. ये मेरी 1000 क्लासेस है, एग्जाम्पल है. सो इन सारी 1000 क्लासेस में जितनी नंबर ऑफ लाइंस है उसकी काउंटिंग बता रहा हूं मैं आपको. तो अपेक्स ने गवर्नर लिमिट पुट करी है आपके ऊपर, दो गवर्नर लिमिट है, ध्यान से सुनो, लिख लो. नंबर ऑफ लाइंस नॉट मोर देन 1 लाख, नॉट मोर देन 1 लाख, ठीक है. नंबर ऑफ लाइंस नॉट मोर देन 1 लाख, मतलब सारी क्लासेस मिला के आप कितना कोड कर सकते हो, एट मैक्स 1 लाख लाइंस ऑफ कोड. ये पहली गवर्नर लिमिट है. दूसरी, सारी मिला के नंबर ऑफ कैरेक्टर्स, जैसे अभी एक, ये तो कमेंट है, कमेंट छोड़ो, पी 1 2 3, अब देखिएगा 1 2 3 4 5 6, ठीक है, वाइट स्पेस भी काउंट होगी, 7 8 9 10, इसकी बात कर रहे हैं, ठीक है, इसकी बात कर रहे हैं. तो सारी क्लासेस मिला के, सारे ट्रिगर्स मिला के 60 लाख, नॉट मोर देन 60 लाख, 60 या 50 में बताऊंगा, थोड़ा सा मेरे को कंफ्यूजन हुआ है, बट वो 1 लाख लाइंस ऑफ कोड है और 60 लाख कैरेक्टर है जहां तक, ठीक है. 90% 60 है, 10% 50 भी रख लो, मैं बता दूंगा, मैं भी भूल गया हूँ थोड़ा सा. सो आगे आएगा, अभी वो आ जाएगी, वो गवर्नर लिमिट दिखा दूंगा मैं, इससे चिंता मत करो. अगर नहीं भी अभी मैं बता पा रहा हूँ पूरी तरह से, तो भी मैं आगे बताने ही वाला हूँ. तो ये गवर्नर लिमिट्स है. तो इसका मतलब ये होता है कि जब भी हम कोई कोड करते हैं सेल्सफोर्स में, ठीक है, जब भी हम कुछ चीज कोड करते हैं, हमें ऑप्टिमाइज करना पड़ता है कोड. अगर आप ऑप्टिमाइज नहीं करते हो ना, तो कोड वापस आपको दिया जाता है कि इसे ऑप्टिमाइज करो. अगर आप कंज्यूम कर रहे हो ज्यादा नंबर ऑफ लाइंस, आप कंज्यूम कर रहे हो ज्यादा नंबर ऑफ कैरेक्टर्स, तो आपको बोलेंगे कोड ऑप्टिमाइज कर. लेकिन यू डोंट वरी, मैं जिस वे से आपको कोड सिखाऊंगा ना, वो पहले ही ऑप्टिमाइज रहेगा. कि जब मान के चलो 5 डेवलपर हैं आप लोग, और आप सब अपना कोड सबमिट करोगे प्रोडक्शन पे जाने के लिए, और जब अगर वो गवर्नर लिमिट को हिट कर रहा है,
तो उसमें फिर क्या होता है कि जो भी मॉड्यूल लीड रहता है वो थोड़ा सा देखता है कि किसका कोड जो है उसकी वजह से गवर्नर लिमिट हिट हो रही है, तो वो देखते हैं उनको समझ में आ जाता है कि किसका ऑप्टिमाइज है किसका अनऑप्टिमाइज है। तो आपका कोड देखेगा तो वो देख लेगा कि नहीं इसका तो ऑलरेडी ऑप्टिमाइज है, मतलब इसके ही वजह से तो भी नहीं हो रहा। फिर वो देखेगा किसी और का कोड, देखेगा कि नहीं नहीं इसने किया है गड़बड़। मतलब अगर कोई इस तरह से कोडिंग करता है ना तो ये है नॉन ऑप्टिमाइज्ड वे। ठीक है, बात बड़ी छोटी सी है लेकिन कैसा है ना, अपेक्स में गवर्नर लिमिट है, यू कैन नॉट गो बियॉन्ड, और अपेक्स की गवर्नर लिमिट बड़ी स्ट्रांग है। कभी भी इंटरव्यू में पूछा गया कि इज देयर एनी वे कि वी कैन आस्क टू एक्सटेंड द गवर्नर लिमिट, तो आंसर है नहीं। फिर वो बोलेगा तुमको कंफ्यूज करेगा, अच्छा व्हाट हैपेंस इफ आई ड्रॉप वन ईमेल टू सेल्सफोर्स एंड आई विल आस्क यार थोड़ी सी बढ़ा दे मेरी गवर्नर लिमिट, आई विल पे यू सम अमाउंट फॉर दिस, इज इट पॉसिबल? अगेन द आंसर इज नो। कोई तरीका नहीं है एक्चुअली। सेल्सफोर्स की गवर्नर लिमिट बड़ी स्ट्रिक्ट है एंड यू ऑलवेज डिजाइन टू, यू ऑलवेज आर सपोज टू डिजाइन दैट मॉड्यूल विद इन द फ्रेम, वो फ्रेम के अंदर ही आना चाहिए गवर्नर लिमिट के। तो उसमें एक ही चीज मैंने आपको ये बताया अभी कि 1 लाख लाइन्स ऑफ कैरेक्टर, 1 लाख लाइन्स के ऊपर कोड नहीं बन सकता, 60 लाख कैरेक्टर से ज्यादा कोड हो नहीं सकता। सेल्सफोर्स इटसेल्फ डोंट वांट यू टू कोड, ज्यादा कोड नहीं करना। एक और बात बताता हूँ मैं आपको, ऐसी काफी सारी चीजें हैं जो एडमिन के मॉड्यूल से हो जाती हैं। जैसे हमने देखा कि अगर हमें कोई फील्ड्स को मैंडेटरी करना है ना, तो वो क्वेश्चन क्यों क्यों पड़े हम लोगों ने कि फील्ड्स मैंडेटरी आप कैसे कर सकते हो, तो एट द टाइम ऑफ क्रिएशन देयर इज एन ऑप्शन, उस वक्त नहीं किया तो पेज लेआउट कस्टमाइजेशन से कर सकते हैं, तब भी नहीं किया तो वैलिडेशन रूल्स लगा सकते हैं, बराबर है? तो ये तीन तरीके तो वहां से हो गए। हाँ उसके बाद वहां नहीं तो फिर इधर आपने ट्रिगर लग रखा है। तो अगर बाय द वे मान के चलो कि ऐसा कोई मॉड्यूल लीड ने देखा कि कोई ऐसी चीज है जो कि आपके डिक्लेरेटिव कस्टमाइजेशन से हो सकती है, डिक्लेरेटिव कस्टमाइजेशन मतलब नॉन कोडिंग, जैसे कोई चीज है जो प्रोसेस बिल्डर से हो सकती है, कोई चीज है जो वर्कफ्लो से हो सकती है, कोई चीज है जो वैलिडेशन रूल से हो सकती है, कोई चीज है जो फॉर्मूला लगाने से हो सकती है, और उसके लिए आपने कोड लिखा है ना, तो भी आपको बोलेंगे भाई इस कोड की कोई जरूरत नहीं है, आप ये चीज वहां ले जाके उससे इम्प्लीमेंट करो। तो हमें ना ये बैलेंस करना पड़ता है, इसीलिए डेवलपर्स जो होते हैं ना वो अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स बनते हैं, क्योंकि उनके पास एक काम करने के दो तरीके होते हैं, एक होता है नॉन कोडिंग डिक्लेरेटिव कस्टमाइजेशन, दूसरा होता है प्रोग्रामेटिक कस्टमाइजेशन। तो डेवलपर्स जो होते हैं ना वो ज्यादा अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स बनते हैं, जब एडमिन एक लिमिट के बाद आगे नहीं बढ़ पाता, तो डेवलपर्स को दोनों चीजें आती है। तो इसीलिए जहां जहां नॉन कोडिंग से काम हो वहां वहां नॉन कोडिंग ही करो, अपने होशियारी कोडिंग से मत बताओ, अपनी होशियारी नॉन कोडिंग से बताओ। सेल्सफोर्स ये चाहता है तुमको, एक्चुअली सेल्सफोर्स खुद चाहता है कि आप ज्यादा कोड नहीं करो, इसीलिए तो यहाँ ये इतना आसान होता है, 30-40% डेवलपमेंट ऐसे ही हो जाता है, बहुत जल्दी डेवलपमेंट होता है, बहुत कम कॉस्ट में होता है, तो वो वही तो फीचर है सेल्सफोर्स का, और हम कोड कर करके उसको और खराब कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं करना है, अपनी टेंडेंसी बना लो, भले ही हम कोडिंग सीख रहे हैं लेकिन सबसे पहले हमारे पास जब भी कोई मॉड्यूल आए ना, आप देखो कि इसको मैं नॉन कोडिंग बना सकता हूं क्या, अगर नॉन कोडिंग बनता वो, अगर वो नॉन कोडिंग, आपने सारे फीचर्स पढ़े कुछ कुछ भी नहीं छूटा अपना, ठीक है, तो अगर नॉन कोडिंग बनता है ना तो नॉन कोडिंग ही करो, फिर अगर नहीं छूटा है बहुत ही डिफिकल्ट जा रहा है तो ही कोडिंग पे आओ, ऐसा ही, ठीक है। तो ये एक डिस्कशन था अपना कि ऐसा भी किया जा सकता है और ऐसा भी किया जा सकता है, बट दिस इज द ऑप्टिमाइज्ड वे टू डू दैट, ठीक है। तो ये ऑपरेटर्स कुछ अच्छे ऑपरेटर्स हैं जो बेसिकली आपकी कुछ नंबर ऑफ कैरेक्टर्स को बचा लेते हैं, ठीक है, एंड दे कैन बी यूज्ड विद एवरीबडी, वो आपके सबके साथ यूज हो सकता है, आप इनको यूज कर सकते हैं स्ट्रिंग के साथ, आईडीज के साथ, आप कहीं भी इसको, मतलब इंटीजर लॉन्ग डबल तो डेसिमल तो कॉमन है, इसके अलावा भी आप इसको यूज कर सकते हैं बाकी डेटा टाइप्स के साथ भी ऐसा। अरे हाँ ये तो लिखा हुआ है यहाँ पे, मैंने देखा ही नहीं, सॉरी, 60 लाख है भाई, सही था मैं, सो 60 लाख कैरेक्टर्स है एंड वन थिंग इज 1 लाख, 1, 10, 100, 1000, 10,000 लाख, है ना, एक कॉमा यहाँ पुट करना चाहिए, एक कॉमा यहाँ पुट करना चाहिए, लाइंस ऑफ कोड, तो यू कैन, ये गवर्नर लिमिट है, आप एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ये ऑर्गेनाइजेशन की गवर्नर लिमिट है, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आप 1 लाख लाइंस, 1 लाख लाइंस ऑफ कोड से ज्यादा नहीं जा सकते, 60 लाख लाइंस ऑफ, 60 लाख कैरेक्टर से ज्यादा कोड नहीं कर सकते, ठीक है। आइए कहां तक लेना है मुझे, आज यहां तक लेना है, चलो फिर मैं यहां से यूज के स्टार्ट करूंगा, ठीक है। देखिए
ये थ्योरेटिकल कंसेप्ट है, ये सब मैं पूरा प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट करके बताने वाला हूँ कि आउटपुट कैसे प्रिंट करना। तुम में से किसी को अगर सी का ज्ञान है तो आपको अगर याद हो उसमें प्रिंट एफ स्टेटमेंट यूज करते थे, ठीक है। प्रिंट एफ एफ स्टैंड फॉर फंक्शन, ये एक फंक्शन था बेसिकली। वैसे भी हर फंक्शन मतलब ओपनिंग ब्रैकेट क्लोजिंग ब्रैकेट इज फंक्शन बाय द वे। तो सी में क्या होता था कि आप प्रिंट एफ यूज करते थे, विद दिस यू एक्चुअली प्रिंट समथिंग ऑन द स्क्रीन। सी प्लस प्लस में सी आउट होता था, ठीक है। ऐसे अलग अलग प्रोग्रामिंग में अलग अलग होता है। अपेक्स में ना सिस्टम डॉट डीबग होता है, अपेक्स में सिस्टम डॉट डीबग होता है ना। लेट मी शो यू दिस। तो अपेक्स में एक्चुअली इसके लिए सिस्टम डॉट डीबग होता है, ठीक है। सिस्टम डॉट डीबग को ओपन लो एंड लेट्स एग्जीक्यूट दिस, ठीक है। ये मैं सिखाने वाला हूँ, सो डोंट वरी। ये सब क्या कर रहा हूँ मैं, सब सिखाने वाला हूँ। डीबग ओनली मैसेज टू प्रिंट, ठीक है। इस तरह से तो व्हेनेवर वी वांटेड टू प्रिंट समथिंग ऑन द स्क्रीन, तो उसके लिए हमारे पास एक क्लास है सिस्टम, उसका एक फंक्शन है डीबग, और उसके अंदर आपको मैसेज देना पड़ता है, ठीक है। तो ये आप सीख जाओगे, डोंट वरी। मैं आपको बस बताना चाहता था कि ऐसा कुछ होता है। तो सिस्टम बेसिकली क्या है, क्लास होती है। सिस्टम में क्लास होता है, रेडीमेड क्लास है, उसके फंक्शंस हैं, बहुत सारे फंक्शंस हैं और बहुत जगह यूज करेंगे अपन इसको। सिस्टम डॉट असर्ट, ठीक है, ये टेस्ट क्लासेस में यूज करने वाले हैं अपन। उसके बाद में सिस्टम डॉट बूलियन, कॉलेबल, कॉल आउट, ये सब आप उधर यूज करोगे, आपके इंटीग्रेशन में यूज करोगे, ठीक है। सिस्टम डॉट डेट, डेट आज की डेट, अगर ये सिस्टम की डेट निकालनी है तो ये वाले फंक्शन यूज होते हैं। तो ये बहुत बहुत सारी चीजें हैं एक्चुअली, बेसिकली। सिस्टम डॉट मैथ, मैच, काफी सारे। तो उसमें से मोस्टली अपन यूज करेंगे डीबग, सिस्टम डॉट डीबग, ठीक है। और ये सिस्टम डॉट डीबग, ये देखो पूरा फॉर्मेट बन के तैयार हो जाता है। आपको बस ना मैसेज देना पड़ता है यहाँ पे जो आपको टाइप करना है। तो ये इस तरह से काम करता है बेसिकली अपेक्स। तो आपका 70% जो एफर्ट्स है ना वो तो रेडीमेड रहेगा, लेकिन 30% हमको सीखना है, और 30% भी डीप है। ऐसे मैं समझूं कि बहुत हल्का है, मतलब मैं ये चाहता हूँ कि आप इसको प्रोग्रामिंग को डरो मत, लेकिन एट द सेम टाइम मैं ये भी चाहता हूँ कि आप इसकी रिस्पेक्ट करो। आप ये समझो कि अपेक्स डीप है, अपेक्स वाकई में डीप है। आप 30% ही करना है, लेकिन वो भी काफी डीप है। कुछ चीजें मैक्सिमम तो आप अभी सीख जाओगे, जो रियल टाइम पे किस तरह से कोड करना वो मैं आपको सिखा ही रहा हूँ। हाँ, कुछ चीजें धीरे धीरे काम करते करते भी इंसान सीखता है, ठीक है। तो एक स्कोप रखो अपने दिमाग में कि ये मैं कुछ बहुत अच्छी प्रोग्रामिंग सीखने वाला हूँ, मैं कुछ ऐसी प्रोग्रामिंग सीखने वाला हूँ जो बहुत अच्छी प्रोग्रामिंग है, जिसके थ्रू काफी सारा कॉम्प्लिकेटेड लॉजिक आप इंप्लीमेंट कर सकते हो। बट एट द सेम टाइम आपको ये डर भी निकालना पड़ेगा, क्योंकि ये वाकई में डराने वाली चीज नहीं, रादर ये बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। ऐसा है, आओ। तो एक चीज ये हो गई, ये सब कॉमन है, ये हम सब देखने वाले हैं। सिस्टम डॉट डीबग, वेलकम टू अपेक्स प्रोग्रामिंग वगैरह वगैरह, ठीक है। कैसे प्रोग्राम्स को लिखना, तो ये मैं प्रैक्टिकली बता दूंगा तुमको पूरा। इसमें स्टैंडर्ड नेविगेशन क्या है, डेवलपर कंसोल कैसा है, यूआरएल फॉर्मेट तो अभी नहीं लिखेंगे हम, ये विजुअल फर्स्ट प्रोग्रामिंग में यूज करेंगे। एग्जीक्यूट एनोनिमस विंडो, ये होता है जो मैं अभी आपको दिखा रहा था, यहाँ तक कैसे पहुंचना, ये दिस इज समथिंग कॉल्ड एज एग्जीक्यूट एनोनिमस विंडो। ये जो विंडो ओपन होके आया है, तो ये मैंने कीबोर्ड का कौन सा शॉर्टकट लिया, अगर कीबोर्ड से नहीं लेता हूं तो यहाँ जो ये मेन्यूज है उसमें कौन सा है, तो वो सब मैं सिखाने वाला हूँ। और कुछ और टूल्स होते हैं जैसे वीएस कोड वगैरह भी होता है। वीएस कोड अभी तो आप इंस्टॉल मत करो, क्योंकि एक्चुअली वीएस कोड ना आपको इस वक्त नहीं लगेगा अपेक्स के लिए। वीएस कोड जब आप लाइटनिंग और एलडब्ल्यूसी पे जाओगे और आप पढ़ोगे टिपिकली, या फिर आप एलडब्ल्यूसी पढ़ोगे, तब आपको वीएस कोड लगेगा। तो ये एक अच्छा एडिटर है एक्चुअली, वीएस कोड एक अच्छा एडिटर होता है। डायरेक्ट डिप्लॉयमेंट्स होती है इसके और के साथ में, लेकिन इसकी अभी जरूरत नहीं पड़ेगी आपको फिलहाल। ऐसे ये बहुत मेमोरी कंज्यूम करता है, तो इसको इंस्टॉल भी मत करो, ये बहुत ज्यादा मेमोरी कंज्यूम करता है। तो ये बेसिकली मैं बता दूंगा आपको किस तरह से लिखना, हम स्टेप बाय स्टेप जाएंगे, तो ये मतलब सिखाता चला जाऊंगा। ये है लिखने का तरीका, फिर उसको एग्जीक्यूट कैसे करना वो भी पता चलेगा। फिर एग्जीक्यूट एनोनिमस विंडो जो है, मतलब जब बेसिकली मैं कल यहाँ से जब स्टार्ट करूंगा तो ये सारा कवर करता चला जाऊंगा, ये सारे कवर करता चला जाऊंगा। स्टार्टिंग में क्या होगा मैं आपको समझाता हूँ। स्टार्टिंग में हम लोग एग्जीक्यूट एनोनिमस विंडो को यूज करेंगे फिलहाल, ठीक है। फिर धीरे धीरे करके हम लोग बाकी स्टार्ट करेंगे। जब हम प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेंगे ना, तो हम सबसे पहले अभी हम प्रोग्राम लिखेंगे भी एग्जीक्यूट एनोनिमस विंडो में, प्रोग्राम एग्जीक्यूट करेंगे भी एग्जीक्यूट एनोनिमस विंडो में। फिर धीरे धीरे आप जैसे जैसे आगे बढ़ोगे, तब जैसे आप ट्रिगर्स लिखोगे तो ट्रिगर्स के पहले आप क्लासेस में जाओगे, क्लास कहाँ लिखी जाती है वो बताऊंगा। तो ये धीरे धीरे करके ना सब कवर हो जाता है,
ठीक है, सब कवर हो जाता है सिवाय ये वीएस कोड की। ये एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन देना चाहता था इसलिए लिखा। तो वेब सर्विसेज कहाँ लिखते हैं हम लोग, ईमेल सर्विसेज कहाँ लिखते हैं, प्रोसेस बिल्डर में एक जगह आपने लिखा है कि वी कैन कॉल द अपेक्स, तो कैसे होता है, इनवोकेबल मेथड्स क्या रहती है, ये भी हम देखने वाले हैं। बैच प्रोग्रामिंग कहाँ होती है, शेड्यूल प्रोग्रामिंग कहाँ लिखी जाती है। तो जैसे जैसे एक एक टॉपिक आता चला जाएगा ना, तो आपको वैसे वैसे पता चलेगा कि किसको कहाँ लिखना और किसको कहाँ एग्जीक्यूट करना। तो इसकी चिंता मत करो, ये मतलब मुझे अलग से पढ़ाने जैसा कुछ नहीं है। मैं एक एक ये बनाया, लिस्ट बनाया है कि ये धीरे धीरे करके हम पूरी कवर करके दे देंगे आपको। तो ये मैं स्टार्ट, तो मैं जो कल से जो स्टार्ट कर रहा हूँ, आई एम स्टार्टिंग दिस फ्रॉम एग्जीक्यूट एनोनिमस विंडो, यहाँ से यहीं से कोड लिखूंगा, राइटिंग जो है कोड की राइटिंग एग्जीक्यूट यही विंडो में करूंगा। एट द सेम टाइम आई एम एग्जीक्यूटिंग द कोड, यू नो आई एम एग्जीक्यूटिंग द कोड फ्रॉम दिस विंडो ओनली। और फिर धीरे धीरे करके आप सीख जाओगे कि कैसे एग्जीक्यूट करना, व्हाट आर दीज स्टेप्स। ठीक है, तो ये सब अपन सीखने वाले हैं कल। चलो, सो बाय टुडे, सॉरी बाय टुमारो वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द फर्स्ट प्रोग्राम। ये जो पहला प्रोग्राम है, विल डिफाइन टू वेरिएबल्स, उसके हिसाब से कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म करेंगे। फिर हम लोग कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशंस परफॉर्म करेंगे, जैसे हम किसी स्टूडेंट के कुछ सिंपल प्रोग्राम जो नॉर्मली सी पे भी आप लिखते हो, कि कुछ सिंपल जैसे 5 सब्जेक्ट के मार्क्स एंटर करवाएंगे, उसके बाद टोटल कितना होता है, उसका एवरेज कितना होता है, वो सब। तो यहाँ पे हम कुछ ऑपरेटर्स को यूज करेंगे, प्लस ऑपरेटर को, डिविजन ऑपरेटर्स को। उसके बाद में हम जैसे कुछ कुछ मैथमेटिकल कैलकुलेशन परफॉर्म करेंगे दो नंबर्स के ऊपर, फर्स्ट नंबर की वैल्यू और सेकेंड नंबर की वैल्यू एंटर करवाने के बाद कुछ कुछ जैसे कि एडिशन परफॉर्म करेंगे, माइनस सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लीकेशन, डिविजन। डिविजन में दोनों तरह के डिविजन करेंगे, एक वो जो आपको क्वेश्चन देता है, एक वो जो आपको रिमाइंडर देता है। ठीक है, एंड देन वी ग्रेजुअली ग्रो दिस। तो मैं क्या करूंगा, देखो मैं क्लास में 3-4-5 जितना भी मेरे को टाइम परमिट करता है उतने लूंगा, लेकिन आपके लिए काफी सारे प्रोग्राम्स है। एक तो वो सारे प्रोग्राम जो हम सॉल्व कर रहे हैं वो ईमानदारी से करो, प्लस असाइनमेंट करो यार। तो अब थोड़ा सा ना तुम्हारे ऊपर जो कहना चाहिए कि प्रैक्टिस का जो ड्यूरेशन है वो बढ़ा लेना। ठीक है, और अब अच्छा है कि अपनी क्लास शाम को होती है, तो इसके बाद में फिर रात तक आपके पास में समय रहता है। तो मेरी सलाह तो यही रहेगी कि आप इसको शाम में ही, मतलब क्लास के बाद ही लेके बैठ जाओ, क्योंकि इसको छोड़ो मत। मैं कल आऊंगा, फिर जैसे कि कल का टॉपिक, मैं परसों आऊंगा, मैं नया टॉपिक ले लूंगा कंडीशनल स्टेटमेंट, उसके ऊपर भी फिर आपको ना, ये देखो उसके ऊपर भी फिर आपको प्रैक्टिस लगेगी। तो कोशिश ये करो, अब इसके बाद जब कल से एक्चुअल प्रोग्रामिंग अपन लिखना शुरू कर रहे हैं, तो कोशिश ये करो कि जिस दिन का टॉपिक है ना उसी दिन खत्म कर लो अगले दिन, क्योंकि फिर कुछ नया है आपको सीखने के लिए। ठीक है, ऐसा तो ये थोड़ा सा मेंटेन करोगे ना, तो प्रोग्रामिंग भी अच्छी लगेगी आपको, जमेगी भी, आपका फोबिया भी कम होगा। एट द सेम टाइम ना आपको अपेक्स धीरे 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 करके आपको अपेक्स समझ में आना शुरू हो जाएगा। ठीक है, सो चलो कल से अपन यहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं, यहाँ से। चलो।